أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد. عزيزان الكرامي سورة مباركة عنكبوت की इब्तिदाई आयतों की रोशनी में एक बहस चल रही है और वो बहस है आजमाइश और इम्तिहान की। वो तकरीबन पूरा माह मुबारक रमज़ान इसी बहस के ज़िम्न में गुफ्तगू होती रही, लेकिन जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि अभी बहुत से मतालिब बाकी रह गए। एक बहस बार बार आ रही है इन्हीं आयात में और वो इल्म इलाही से जुड़ी हुई बहस है। ताबीरात को मैं फिर दोहरा देता हूँ आप हजरात के सामने। दूसरी ही आयत में कहा गया فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اللہ ضرور جانے گا ان لوگوں کو جو سچ بولے اور ان لوگوں کو بھی اللہ ضرور جانے گا کہ جو جھوٹے ہیں۔ پھر چوتھی آیت میں وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ کا لفظ آتا ہے، علیم ہر چیز کا علم رکھنے والا، ہر چیز کا پورا پورا علم رکھنے والا علیم۔ پھر دسویں آیت میں ارشاد ہوتا ہے اولیس اللہ بعلم بما فی صدور العالمین، کیا اللہ تمام لوگوں کے سینوں میں جو چھپا ہوا ہے اس کا علم نہیں رکھتا؟ کیا اللہ علم نہیں رکھتا؟ اولیس اللہ بعلم بما فی صدور العالمین، کیا اللہ علم نہیں رکھتا، خوب جانتا نہیں ہے؟ اعلم کا لفظ ہے، جو کچھ لوگوں کے دلوں میں ہے۔ اس کے فوراً بعد ایک طرف کہتا ہے کہ اللہ سب جانتا ہے جو لوگوں کے دلوں میں ہے، جو نہان خانہ قلب میں ہے، نہان خانہ وجود میں ہے، وہ سب حق سبحانہ و تعالیٰ اس سے واقف ہے۔ پھر فوراً گیارہویں آیت جو ہے اس کا لہجہ وہی وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا،
وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ اور اللہ ضرور جانے گا, علم حاصل کرے گا, جانے گا ان کو کہ جو ایمان لانے والے ہیں. وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ اور منافقین کو بھی اللہ ضرور جانے گا. عام طور پہ صرف ترجمہ پڑھنے والے حضرات ان تعبیرات ہی کو سمجھ لیتے ہیں کہ یہاں نعوذ باللہ کسی قسم کا تضاد ہے. دیکھیے, اگر انسان لہجہ شناس نہ ہو, معاملہ زبان شناس نہ ہو, محاورہ شناس نہ ہو, تو مشکل ہوتی. یہ لہجہ شناسی اور محاورہ شناسی پر وہ بہت پرانا ایک حوالہ دے دوں کہ کسی بھی زبان میں الفاظ کا استعمال اہل زبان جس طرح معین کر لیتے ہیں, ان اسرار کو, ان رموز کو اہل زبان ہی سمجھتے ہیں, اور پھر ایک زبان میں بھی اہل زبان کے خانوادے ہوتے ہیں. مثلاً مشہور ہے جناب میر انیس علیہ الرحمہ کے لیے کہ وہ مرثیہ پڑھتے تھے اور اس میں کوئی مصرعہ ادا کرتے تھے یا کوئی محاورہ استعمال کرتے تھے, کوئی زبان استعمال کرتے تھے, اور وہ کہتے کہ صاحبو یہ میرے گھر کی زبان ہے, اہل لکھنؤ ایسے نہیں بولتے. اس کے معنی ہے کہ اہل لکھنؤ کی زبان دونوں اردو ہی ہے, اہل لکھنؤ اردو بولتے ہیں, انیس بھی اردو بولتے ہیں, مگر یہ انیس کے گھر کی زبان ہے. وہ جو خاندانی میر خلیق اور میر حسن اور میر ضاحک, وہ جو چلی آ رہی تھی زبان, گھر ان کا خود ایک دبستان تھا مستقل. تو دوسرے اہل زبان کی سند کے وہ محتاج نہیں تھے, ان کی شخصیت خود ان کی زبان کے لیے سند تھی. اسی لیے میں عرض کرتا ہوں کہ قرآن مجید سمجھنے کے لیے عربی لغات کا مطالعہ کافی نہیں ہے, اور نہ ادھر ادھر بدوؤں میں زندگی بسر کر کے عربی سیکھ لی جائے کافی ہے, بلکہ اس گھرانے میں جا کے لہجہ قرآن اور زبان قرآن اور محاورہ قرآن سیکھنے کی ضرورت ہے جس گھر میں قرآن نازل ہوا ہے, جہاں فرشتوں کی آمد و رفت رہی ہے, جہاں فرشتوں کی آمد, جہاں جبرائیل کی آمد و رفت رہی ہے, جہاں جب جبرائیل اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گفتگو فرماتے تھے تو امیر المومنین علی ابن ابی طالب سماعت فرماتے تھے. تو جب وہاں آپ رجوع فرمائیں گے تو یہ تضاد تضاد نہیں رہ جائے گا. میں پھر عرض کر دوں کہ حضرت امام حسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے کا ایک واقعہ مشہور ہے, معروف ہے, بے حد معروف ہے, کہ کسی صاحب کو حکمت اور فلسفہ جاننے کا ایک غرور تھا. سمجھتے تھے کہ اس دور میں ان سے بڑا کوئی فلسفی اور حکیم اور دانش مند اور دانشور نہیں ہے, اور انہوں نے کتاب لکھنا شروع کی اور سب پر ان کا بہت ہی رعب بھی تھا, ہیبت تھی, لوگ ان کے علم و فضل کے قائل تھے, ان کے مفکر ہونے اور دانشمند ہونے کے قائل تھے. انہوں نے کتاب لکھنا شروع کی کہ قرآن مجید میں تضادات ہیں, تضادات ہیں, قرآن میں کہیں کچھ کہا گیا ہے اور پھر آگے بڑھ کے اسی کی نفی کی گئی ہے. جیسے یہیں پہ مثال میں نے عرض کی نا کہ عامی جو مزاج قرآن و لہجہ قرآن, حتیٰ کہ اسلوب زبان عربی سے واقف نہیں ہے, وہ سمجھے گا تضاد ہے, یہ کیا کہہ رہے ہیں, ابھی کہہ رہے ہیں سب کچھ معلوم ہے, ابھی کہہ رہے ہیں معلوم کریں گے. اسی طرح انہوں نے مختلف مواقع سے آیتیں چن کے اور یہ ثابت کرنا چاہا کہ قرآن مجید میں تضاد ہے, نعوذ باللہ. مشہور واقعہ حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام, انہوں نے اپنے ایک صحابی کی تربیت فرمائی, کہا جاؤ تم ان کی شاگردی اختیار کر لو, اور جب تم پر وہ بھروسہ کرنے لگیں, اعتماد کرنے لگیں, تو کہنا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ اس موضوع پہ کوئی کتاب لکھ رہے ہیں, اور جب وہ کتاب تمہیں
दें और इस मौजू पर गुफ्तगू करें, तो बस इतना पूछ लेना कि हुजूर ये बताइए कि इस लफ्ज़ के जो मानी आपने समझे हैं, क्या क़ल्ब मशीयत में भी इसके मानी यही होंगे? अल्लाह सुबहानहु व तआला ने भी इससे यही मुराद ली है? जो मुराद आप समझ रहे हैं मुरादी माना यही है? बस एक जुमले में पूरी किताब का जवाब पोशीदा था, एक जुमले में। देखिए कभी कभी यही होता है। इतना ज़रूर है कि वो शख्स दानिशमंद था, मुखालते का शिकार था। वो समझता था मैं जो समझ रहा हूँ वो हुज्जत है, लेकिन एक जुमला अगर ऐसा आ गया, अलबत्ता ये जुमला मैं समझता हूँ कि किसी और की ज़बान से आता तो शायद इसमें ये तासीर ना होती, इसलिए कि जो अनफास कुदसिया मासूम की तासीर होती है वो कुछ और ही चीज़ होती है। ये तासीर मुख्तलिफ तरीक़ों से मैं इस पर गुफ्तगू कर चुका हूँ, लेकिन जाहिर सी बात है कि अभी फिर अर्ज़ करता हुआ आगे बढ़ूँ कि दहन मासूम से निकले हुए जुमलों की एक तासीर होती है। ये मौजू ऐसा है कि ख़ुद मेरी ज़बान इसकी शीरीनी महसूस करती है, इसलिए इसको आपके सामने दोहराते हुए महसूस हो रहा। देखिए दहन मासूम ज़बान मासूम से निकले हुए जुमलों की तासीर कितनी हो सकती है, अगर इसे देखना हो। शमशीर की तासीर वो नहीं होती, नैज़े की तासीर वो नहीं होती, मैदान जंग में जाके जिहाद करने की तासीर वो नहीं होती, जो दहन मासूम से निकले हुए जुमलों की तासीर होती है। आप पूरी दुनिया के लोगों की तारीख पढ़ें, तमाम दुनिया की, और गौर फरमाएं कि क़ब्ल इस्लाम, क़ब्ल बिअसत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाद बिअसत सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि और तहदीद कर दूं, एक अज़ीम शान वाक़िया हयात पैगंबर में है और वो है गदीर। मैं कहता हूँ कि पूरी तारीख़ बशरियत को दो हिस्सों में तकसीम कर दीजिए, क़ब्ल गदीर बाद गदीर। सन लिखने के मुख्तलिफ तरीक़े होते हैं ना, क़ब्ल मसीह, मा क़ब्ल मसीह और मा बाद मसीह, है ना। आप एक निशान तारीख़ पे, सफ़े तारीख़ पे एक निशान लगाएं, क़ब्ल गदीर और बाद गदीर। मा क़ब्ल गदीर इंसानों के ज़हनों का मुतालआ कीजिए और मा बाद गदीर इंसानों के ज़हनों का मुतालआ कीजिए। ये गौर फरमाइए कि खुतबे हज़रत ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का कुछ असर मुरतब हुआ या मुरतब नहीं हुआ ज़हन बशरी पर? मैं सिर्फ ज़हन मुस्लिम की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ज़हन अरब की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ज़हन इंसानी, ज़हन बशरियत। ये बहस भी एक ख़ास एतबार से इल्म इलाही से भी जुड़ी हुई है, इल्म मकाम ख़त्म मरतबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी जुड़ी हुई। याद रखिएगा एक रेफरेंस, बर्रे सगीर के एक बहुत बड़े उलमाए आम्मा में से एक आलिम थे, उनसे पूछा गया कि अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इमामत और खिलाफत के बारे में आपकी क्या राय है? गदीर के ताल्लुक से, गदीर में जो ऐलान था पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उसके क्या मानी आप समझते हैं? चूँकि वो उलमाए आम्मा में से थे,
इसलिए उन्होंने कहा कि देखिए ऐसा है कि ये मुमकिन नहीं है कि ज़बान पैगंबर से कोई बात निकले और ख़ारिज में मुतहक्क़क ना हो। अजीब व गरीब कज़िया पेश किया उन्होंने ये फरमाया। पहले पूरी बहस सुन लीजिएगा, बहुत जल्दी दाद ना दिया कीजिए, कभी कभी बाद में मायूसी होती है। उन्होंने ये कज़िया मुरतब किया कि पैगंबर की ज़बान से कोई बात निकले और मुतहक्क़क ना हो, ये मुमकिन नहीं है। अगर हुजूर की नीयत यही होती कि अली खलीफा हों बिला फसल, तो वो तो बने नहीं, इसलिए यकीनन हुजूर की ये मुराद नहीं रही होगी। ये उन्होंने, अब मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि अवलन तो ये कज़िया कि जो कुछ दहन मुबारक पैगंबर से निकले वो ख़ारिज में मुतहक्क़क़ हो, ये कज़िया कहाँ है? क़ुरान में नाजिल हुआ है, हुजूर ने फरमाया है। हुजूर ने कहा नहीं कि मुसलमानों तुम सब नमाज पढ़ो। जब हुजूर ने फरमाया नमाज पढ़ो, तो हुजूर की मुराद थी या नहीं कि नमाज पढ़ें? हुजूर ने वाकई ये नियत की थी कि इस नियत से कह रहा हूँ कि वाकई ये नमाज पढ़ें, या यूं ही कह दिया था? नियत थी ना कि नमाज पढ़ें। बहुत से मुसलमान हैं, मुसलमान हैं मगर नमाज नहीं पढ़ते, गुनाहगार हैं, तारिक सलात हैं या इस्तिग़फ़ार करते हैं, नमाज नहीं पढ़ते। तो इनका नमाज ना पढ़ना क्या इसके मानिए कि हुजूर की मुराद ये नहीं थी कि नमाज पढ़ें, कह दिया था कि नमाज पढ़ो? ये कोई मंतिक हुई? बहुत से मुसलमान, इन मुल्कों की बात मैं नहीं कर रहा हूँ कि जहाँ पर 20 घंटे के रोज़े हो जाते हैं और लोग रोज़े नहीं रख पाते हैं, परेशान हो जाते हैं। अल्लाह भी करीम है, रहीम है, अगर कोई वाकयन रोज़ा नहीं रख सकता ना रखे, नहीं रख सकता तो ना रखे, नहीं रख सकता और रखेगा तो गुनाहगार होगा। रोज़ा उस पर है जो रख सकता है, वाज़े है, रोज़ा उस पर है जो रख सकता है, जो रख सकता है वो अगर न रखे तो गुनाहगार है, नहीं रख सकता। बहुत से लोग मसला पूछते हैं, मौलाना हम रोज़ा नहीं रख सकते, क्या करें? 12 घंटे का रोज़ा रख लें, 14 घंटे का रोज़ा रख लें? नहीं भाई, आप नहीं रख सकते, ना रखें, ना रखें। किसने कहा कि नहीं रख सकते मगर रखिए? बहरहाल, इन मुल्कों में जहाँ बतौर ख़ास गुरूब है, तुलू है, फजर है, ये जो नेचुरल फिनोमेना हैं, ये हैं यहाँ पर, उन मुल्कों का हुक्म अलग है कि जहाँ 6 महीने दिन है और 6 महीने रात, जहाँ गुरूब नहीं है, जहाँ सहर नहीं है, जहाँ फजर नहीं है। इन मुल्कों में जहाँ वाज़ह तौर पे फजर है, गुरूब है, वहाँ क़ुरान मजीद की इन आयतों से सरफ़ नज़र नहीं किया जा सकता। अल्लाह सुबहान व तआला ने हद मुअय्यन फरमाई है। रोज़े की हद क्या है? हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वद, ये जो हद है, या व अतिम्मु सियाम इलल लैल, फजर से लेकर और रात तक रोज़ा रखना है। अगर इस मुद्दत में आप रोज़ा रख सकते हैं रखें, नहीं रख सकते हैं ना रखें, फ़दिया दे दें, फ़दिया दे दें, इस्तफ़ार करें, तौबा करें। खैर, ये मिसाल अर्ज़ कर रहा हूँ। बाज़ हज़रात रख सकने के बावजूद, उन मुल्कों में भी जहाँ छोटे दिन होते हैं, नॉर्मल डेज जिसे आप कहते हैं, वहाँ भी रोज़ा नहीं रखते। इसका क्या मानी है कि मुराद इलाही क्या वाकई ये नहीं है कि रोज़ा रखा जाए? इसी तरह बहुत से हैं सरमायादार, हज जा सकते हैं नहीं जाते। इंसान की नाफरमानी के मानी ये नहीं है कि कल्ब मशीयत में मुराद नहीं है। इंसान नाफरमान है। इसी तरह पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उसूली मसले पे रोशनी डाली, विलायत और खिलाफत और इमामत और वजारत का ऐलान फरमाया। मुसलमान नाफरमान हुए, नाफरमानी की, इसके ये मानी थोड़ी कि मुराद पैगंबर ये नहीं थी। बहरहाल, अब यहाँ पर जो एक नुक्ता है, बात थी तासीर कलाम मासूम। आप देखिए, पैगंबर ने ऐलान फरमाया और हुक्म हक सुबहाना हुआ तआला से ऐलान फरमाया,
अल्लाह को मालूम था कि लोग नाफरमानी करेंगे, फिर भी अल्लाह ने ताकीद फरमाई कि पैगंबर ये पैगाम पहुंचा दो। तवज्जो है, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वो पैगाम पहुंचाया। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वसलाम, अगर वाकई तलवार उठा लेते तो क्या अली की फतह ना होती? अली की शजाअत, अली की शान एजाज, अली की करामत जो चश्मे मशीयत में थी। बाज़ रिवायतों में आप हजरात अमूमन ये सुना करते हैं कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने एक हाथ से या दो उंगलियों से दर खैबर उखाड़ लिया था। बाज़ रिवायतों में है कि हाथ पहुंचा ही नहीं था दर खैबर तक, इरादे अली से दर खैबर उखड़ गया था, किला फतह हो गया था। यह है, मौजूद है, वो इरादे कुन फयकूनी है अली इब्न अबी तालिब के पास। ये कोई मुबालगा नहीं है, ये कोई गुलू नहीं है, ये कोई नुसैरियत नहीं है, ये नुसैरियत नहीं है, ये अली को रब कहना नहीं है। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपने इरादे कुन फयकूनी का मजहर अली को बनाया था। इरादा कर लिया और दर उखड़ गया, किला फतह हो गया। अगर उस वक्त अली इरादा कर लेते फिर क्या होता? बहुत से वाकयात हैं इस ज़मीन में। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का इल्म और आपका इरादा, बहुत पहले एक रिवायत देखी थी लेकिन आज सुबह नमाज सुबह के बाद दोबारा वो रिवायत नज़र के सामने आ गई। क्योंकि आज ही वो दोबारा रिवायत नज़र के सामने आई है, इसलिए आज ही आप तक भी पहुंचा देता हूँ। और मेरे सिलसिले बयान से यूँ मरबूत है कि मैं शुरू में मिसाल दे चुका हूँ सूरह मुबारक बकरा के वाक़े बकरा की। बाज़ मुफस्सरीन को तामुल है इस अमर में कि सूरह बकरा का नाम सूरह बकरा क्यों है, आखिर गाय की क्या अहमियत है कि गाय के नाम पर इतना बड़ा सूरा। कुरान मजीद का सबसे बड़ा सूरा गाय के नाम पर है। जी जनाब, उस वाक़े की अहमियत है, उस वाक़े के ज़िम्न में ऐसे असरार इलाहिया हैं कि अगर ये वाक़या समझ में आ जाए तो निज़ाम विलायत तशरीई और निज़ाम विलायत तकवीनी समझ में आ जाए। वाक़या आप हज़रात के जहन में है, मैं पहले गुजारिश कर चुका हूँ। बनी इसराइल में किसी ने किसी को कत्ल कर दिया और उसके बाद कत्ल करने के बाद कातिल को छुपाना चाह रहे थे तो एक दूसरे पर शुभे का सहारा लेकर चाहते थे कि ये मामला रफा दफा हो जाए। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कहा कि गाय ज़बह करो। अब ये ऐसे ऐसे बहाने करते थे कि गाय भी ज़बह ना करें। बिल आखिर बात वहाँ तक पहुँची कि गाय ज़बह करनी पड़ी उन्हें। वो तफसीलात आप जाकर पढ़ लीजिएगा। उस गाय का एक टुकड़ा लेकर उस मैयत के जिस्म पर मारा गया। ये भी मैयत है, ज़बह होने के बाद गाय भी मैयत है। ज़बह होने के बाद गाय भी मुर्दा बेजान, वो मकतूल भी बेजान। एक बेजान का गोश्त का टुकड़ा दूसरे बेजान पर मारा जा रहा है और ज़िंदगी पैदा हो रही है, यानी वो जिंदा हो गया। जिंदा हो के उसने कहा फला है मेरा कातिल। ये मामूली वाकया है। इल्म इलाही और कुदरत इलाहिया के इजहार के लिए ये मामूली वाकया नहीं है, इसलिए इस वाकये की अपनी जगह अहमियत है। ये मैंने एक एक नुक्ते की तरफ इशारा किया।
जिस जमाने में अमीर उल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वसलाम मस्जिद कूफा में कूफे में मुकीम थे और दारुल सल्तनत आपका दारुल खिलाफा कूफा था, उस जमाने में कुछ लोग आए बड़ी तादाद में, और उसमें एक शख्स था और एक मैयत लेकर आए, एक जवान की मैयत, और उस जवान की मैयत लाके आका के हुजूर में पेश की गई कि इसे किसी ने कत्ल कर दिया है और पता नहीं चल रहा है कि कातिल कौन है, और अगर मालूम नहीं हुआ कि कातिल कौन है तो फिर एक के बदले न जाने कितने खून हो जाएंगे, और मैं बहुत दूर से आया हूँ और मैं ये जानता हूँ कि आप खलीफ़ रसूलुल्लाह और खलीफतुल्लाह हैं, आप बताएं कि इसका कातिल कौन है और आप इसे ज़िंदा करें, ये ख़ुद अपनी ज़बान से बताए कि मेरा कातिल कौन है। अजब, कैसे कैसे लोग आते थे मौला की खिदमत में हैं। वाकया अपनी तफसीलात के साथ किताबों में मौजूद है। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया कंबर से कि जाओ पूरे कूफे में ऐलान कर दो, ऐलान कर दो कि लोग आएं और देखें कि अल्लाह ने अपने नबी के भाई को किस इल्म और कुदरत से सरफराज किया, आएं देखें कि अल्लाह ने अली इब्न अबी तालिब को क्या कमालात अता फरमाए हैं। उसके बाद आप बाहर मस्जिद से तशरीफ़ लाए, जिस नाके पे वो मैयत थी उसे उतरवाया, सामने रखा, और उसके बाद ख़ुद पहले तो ख़ुद फरमाया कि देखो इसका कातिल फलां है, तफसीलात मौजूद हैं, इसका कातिल ख़ुद इसका चचा है, उसके असबाब थे। अब बाप ने कहा कि आका आपने फरमा दिया, आपके कहने पे हमें यकीन है, मगर वहाँ जाकर हम क्या कहेंगे, ये चंद लोग जो साथ में आए हैं ये चाहते हैं कि ये अपनी ज़बान से गवाही दे। उस वक्त अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने यही फरमाया है कि अली इब्न अबी तालिब उस गाय से कहीं ज़्यादा फजीलत रखता है, और ये कहकर आपने अपने कदमों से एक ठोकर मारी का उठ इज़्ने इलाही के साथ, अली इब्न अबी तालिब तुझे हुक्म दे रहा है, उठ और उठकर गवाही दे कि तेरा कातिल कौन है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के इस अम्र से वो उठा और उसने गवाही दी और फरमाया ये इरादा हक है जो लिसान अली से जाहिर होता है। ये सिफात हक हैं, बेशक सिफात हक है, इससे ये सबूत फराहम नहीं होता कि अली अल्लाह हैं, हरगिज नहीं, अली अल्लाह नहीं है, अली अल्लाह के बंदे हैं, अली वो हैं जो अल्लाह को सजदा करते हैं, अली वो हैं जो अल्लाह के आगे रुकू में झुकते हैं, अली वो हैं जो अपनी दाढ़ी पकड़ कर रात में बिलक बिलक के अल्लाह के सामने रोते हैं, अली वो हैं जो अल्लाह से मुनाजात करते हैं, अली वो हैं जो अल्लाह से मांगते हैं और फिर हमको देते हैं। अली ये मुअज्जज़ात, इन मुअज्जज़ात का कायल होना हरगिज़ इसके मानी है नहीं कि अली रब हैं, अली अल्लाह हैं, इसके मानी सिर्फ ये हैं कि अल्लाह कैसा होगा जब उसके बंदे ऐसे हैं। अगर अली इस एक जवान को ज़िंदा कर सकते हैं तो हरगिज़ हरगिज़ शक न करना कि अल्लाह सुबहानहु व तआला इस पूरी कायनात को नीस्त नाबूद हो जाने के बाद दोबारा हश्र के रोज़ सबको ज़िंदगी अता कर सकते हैं। ये दलील, बुरहान ये, दलील ये, बहरहाल मिसाल ही मिसाल में गुफ्तगू आगे बढ़ती गई और वक्त ख़त्म हो चुका है, तकरीबन 30 मिनट हो गए गुफ्तगू करते हुए। मैं अर्ज़ कर रहा था कि तमाम मतालिब जो आते हैं वो इल्म इलाही और कुदरत इलाही से मुतालिक बहस के ज़िम्मे में आते हैं। अब ये जो यहाँ पर आयतें हैं कि अल्लाह को हर चीज़ का इल्म है और फिर वो फरमाता है कि हम जान लेंगे, इसके क्या मानी हैं, ये इल्म इलाही से मुतालिक एक और मशहूर बहस की तरफ, मारूफ बहस की तरफ इशारा कर दूं।
दुनिया में बहुत से गुनाहगार ऐसे हैं, मुझे नहीं मालूम वाकई खयाम ऐसे थे या नहीं, इसलिए कि जो लोग गुज़र गए उनके बारे में क्या क्या कुछ लिख दिया गया, वाकई वो ऐसे थे भी या नहीं। बहुत सी रुबाइयाँ खयाम की तरफ मंसूब है, मालूम है कि वो खयाम ने नहीं कही, बाद में लोगों ने इजाफा किया। लेकिन बहरहाल खयाम के सर ये तोहमत है कि उन्होंने ये रुबाई कही जिसमें कहा है कि मैं खुर्दन मन हक़ ज़ अज़ल मी दानिस्त गर मैं न खुरम इल्म खुदा जहल बुवत नऊज़ु बिल्लाह, यानी मेरी शराब खारी का इल्म तो अल्लाह को रोज़े अज़ल से था, अब अगर मैं शराब न पीऊँ तो अल्लाह का इल्म झूठ साबित हो जाएगा ना, इसलिए मुझे तो पीनी ही है हर हाल में। गौर फरमाया नऊज़ु बिल्लाह। इस तरह की बातें और बहुत से शुआरा ने की हैं, उदबा ने की हैं, बाज़ हज़रात इसे बड़ी हकीमाना बात समझते हैं और इसलिए वो फ़लसफ़े की किताबों में छेड़ देते हैं, हालांकि इसमें ज़रा भी हिकमत नहीं है, सिर्फ शोखी है। अगर वाकई खयाम ने कहा है तो एक शोखी की बात है और शेखी की बात है, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। इसलिए कि वाकई खयाम जिस दर्जे का हकीम और फ़लसफ़ी और रियाजीदान था, दानिश्वर था, उससे बईद है कि वो इतनी हल्की बात कहे। इल्म इलाही के मानी ये नहीं है कि जबर लाजिम आए, और ये तमाम आजमाइशें जो पेश की जा रही हैं, ये जो कहा जा रहा है कि हम जान लेंगे, उसके मानी सिर्फ ये हैं कि वो इल्म जाती इल्म फ़ेली की शक्ल में जाहिर हो जाए। इल्म जाती हक सुबहानहु व तआला को है, हर चीज का जुज़ियात का इल्म है, मगर हम पर और आप पर हुज्जत तमाम करनी है। हमें अल्लाह को यह मालूम है कि कल सुबह मैं क्या करूंगा, खुद मुझे तो नहीं मालूम है। देखिए ना, आप में से कितने हैं जो जानते हैं कि कल क्या करेंगे, कल क्या करेंगे नहीं मालूम। मैं किस कदर मुस्कुरा मुस्कुरा के लतीफ़ लहजे में आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ और बहुत हिल्म का मुजाहरा कर रहा हूँ, बहुत हुस्न अखलाक का मुजाहरा कर रहा हूँ, और क्या पता कि कोई साहब मुझसे सवाल करेंगे और उनके सवाल के बाद मेरे तैश का आलम क्या होगा, मुझे खुद नहीं मालूम कि एकदम सवाल सुनते ही उसके रिएक्शन में ये सारा हुस्न अखलाक कहाँ चला जाएगा और मुझे गुस्सा आ जाएगा, लहजा तुंद हो जाएगा, तल्ख हो जाएगा, तैश आ जाएगा, मुझे नहीं मालूम। इंसान को अपनी ज़ात की खबर नहीं है, मगर हक़ सुबहानहु व तआला को मालूम है, वाज़े हक़ सुबहानहु व तआला को मालूम है। चूँकि उसे मालूम है इसलिए मैं ये अमल करूँगा, नहीं, हरगिज़ ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। उसके पास इल्म इसलिए है कि वो इल्लतुल इलल है। अब बिल्कुल बेआईने ही तकरीब जहन के लिए, बेआईने की बात नहीं है, तकरीब जहन के आपके जहन को करीब लाने के लिए ये मिसाल दोहरा दूँ आपके सामने कि फ़र्ज़ कीजिए कोई उस्ताद हो और क्लास में 10 बच्चे हों और वो उस्ताद हर बच्चे को पढ़ाता है और हर बच्चे की इस्तेदाद से वाकिफ़ है, वो जानता है कि कौन बच्चा समझदार है, कौन नासमझ है, कौन एक बार में बात को समझ लेता है, किसके सामने 2 बार दोहरानी पड़ती है, किसके सामने 10 बार दोहरानी पड़ती है, कौन 10 बार दोहराने के बाद भी नहीं समझ पाता, ये उसे अंदाज़ा है। चूँकि अंदाज़ा है इसलिए वो कह देता है कि मियाँ तुम्हारे बारे में तो हमें इत्मीनान है, तुम इंशाअल्लाह ज़रूर फर्स्ट डिवीज़न लाओगे और तुम टॉप करोगे यूनिवर्सिटी में और कामयाब होगे, और किसी के कंधे पर हाथ रख के कह देता है कि मियाँ तुम फेल हो जाओगे। अब ये साहबजादे जिनके लिए कहा था तुम फेल हो जाओगे, ये फेल हो जाएं तो घर जाके जब माँ बाप कहें मियाँ फेल क्यों हो गए, कहें चूँकि प्रिंसिपल साहब ने कहा था कि फेल हो जाओगे इसलिए मैं फेल हो गया, ये जवाब दुरुस्त है, चूँकि उस्ताद ने कहा था कि मैं फेल हो जाऊँगा इसलिए मैं फेल हो गया, यानी इतना एहतियात शिआर हूँ, इतना ताबेदार हूँ, इतना फरमा बरदार हूँ कि चूंकि उन्होंने कहा था तुम फेल हो जाओगे तो मैं फेल हो गया, सआदत मंदी थी मेरी, मैं अगर पास हो जाता तो वो झूठे साबित होते, ये उज़्र कोई कबूल करेगा, ये उज़्र नहीं।
उन्होंने कहा था कि तुम फेल हो जाओगे इसलिए कि तुम्हारी इस्तेदाद का इल्म था। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हर चीज को खल्क फरमाया है, इसलिए अल्लाह सुबहानहु व तआला हर चीज से वाकिफ है जो लोगों के सीनों में है। माफी सुदूर العالمین उससे वाकिफ है, लेकिन अल्लाह फिर भी तजरबाती तौर पर अपने इल्म जाती को इल्म फ़ेली में बदलना चाहता है ताकि हम पर मखलूकात पर उसकी हुज्जत तमाम हो जाए। राज ये है यहाँ पर, परवरदिगार तुझको तेरी हुज्जत का वास्ता है कि जो पर्दे गैब में हैं हमें अपने इल्म के असरार से आशना फरमाए और हमारे अमल को ऐसा, हमें ऐसी तौफीक अता फरमा, हम ऐसा अमल बजा लाएँ कि तेरे वली आसर के लिए सबब खुशनुदी हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लिवलीका हुज्जत इब्न हसन सलावातुका अलैहि वसल्लम।